हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द सत्यम ऑक्सीटेक। गाइज, आप लोग में से बहुत लोग ये परेशान है गाइज कि उनके ईयरफोन में से आवाज़ ठीक से नहीं आ रहा है। गाइज धीरे धीरे क्या हो रहा है, उनकी आवाज़ एकदम बिल्कुल कम होते जा रहा है ईयरफोन का। गाइज नए में तो लाए थे तो एकदम बिल्कुल सही था गाइज, और अब धीरे धीरे आवाज़ एकदम कम हो गया गाइज। तो गाइज जब भी आप मूवी या फिल्म कुछ भी देखते हैं गाइज तो आपको एकदम अच्छा नहीं लगता है गाइज। जैसे गेम वूम खेलने टाइम भी बहुत लो साउंड आने के कारण आपको कुछ मतलब मज़ा नहीं आता है गाइज। तो गाइज ईयरफोन को मैं आज बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने इसको प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं, कैसे आप अपने ईयरफोन को लाउड फिर से कर सकते हैं। तो गाइज चलिए मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ गाइज। जैसा कि आप देख सकते हैं ईयरफोन हम लोग यूज करते करते एक टाइम क्या होता है कि इसके अंदर बहुत सारा डस्ट चला जाता है गाइज। तो गाइज इसमें छोटा छोटा डस्ट जो है ब्लॉक कर देता है गाइज, तो जिस कारण हम लोग का पूरा क्लियर जो होता है गाइज इसमें से मतलब आवाज़ जो होता है नहीं आ पाता है, जिस कारण हम लोग को बहुत प्रॉब्लम होता है गाइज बात करने या कुछ में भी। तो गाइज जैसा कि इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि कैसे आप इसका ब्लॉक को ठीक कर सकते हैं, मतलब इसे कैसे क्लीन कर सकते हैं। चलिए गाइज वीडियो में बनी रहिए। वीडियो अच्छा लगा गाइज तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। गाइज सिंपल से आपको एक ब्रश ले लेना है गाइज क्लीन करने के लिए। अगर गाइज आपके पास अगर मोबाइल क्लीन करने के लिए कोई अगर स्प्रे होगा घर में गाइज तो वो ले लीजिए। अगर उसके बाद नहीं भी है तो कोई टेंशन की बात नहीं है गाइज, हम लोग सिंपल सा सैनिटाइजर भी यूज कर सकते हैं। अच्छा, हमको सिखा। तो गाइज जैसे कि मैं सैनिटाइजर ले लिया हूँ, तो गाइज क्या करना है, डायरेक्ट सैनिटाइजर को इसके ऊपर स्प्रे नहीं करना। इसलिए गाइज क्योंकि अगर स्प्रे करने से हो सकता है अगर सैनिटाइजर इसके अंदर चला जाए ईयरफोन के डायफ्राम भी डैमेज हो सकता है गाइज। तो हम लोग को इसलिए थोड़ा सा ध्यान रख के करना है, एकदम स्मूथली करना है गाइज, कोई इस पर लापरवाही नहीं करना है गाइज, एकदम आराम से करना है। तो गाइज मैं क्या करूँगा, सैनिटाइजर को ब्रश के ऊपर मैं ले लेता हूँ, इसके बाद मैं करूँगा गाइज, क्योंकि इससे क्या होगा आसानी होगा गाइज इसको क्लीन करने में। तो मैं इसके ऊपर ले लेता हूँ, थोड़ा सा ले लेता हूँ गाइज। इसके बाद क्या करना है, आपको इसके ऊपर हल्का हल्का रब करना है जैसे क्लीन किया जाता है। इससे क्या होगा गाइज कि इसका जितना भी पार्टिकल्स है गाइज अंदर डस्ट सब क्लियर हो जाएगा, सब बाहर आ जाएगा गाइज। तो गाइज जैसा कि दोनों में आप अंतर देख सकते हैं गाइज। तो गाइज जैसे कि मैं इसको थोड़ा क्लोज से दिखा देता हूँ गाइज, एक क्लीन किया हुआ गाइज, एक बिना क्लीन किया हुआ गाइज, दोनों में आप डिफरेंस देख सकते हैं गाइज, कितना क्लियर लग रहा है गाइज। इसके बाद क्या करना है, इसी तरह सेम टू सेम इसको भी क्लीन कर लेना है गाइज। जैसे ही क्लीन कर लीजिए गाइज तो इसका जितना भी पार्टिकल्स है गाइज एकदम अंदर का डस्ट सारा क्लियर हो जाए। तो गाइज इसको क्या करना है, एकदम सिंपल से इसको इसी तरह दोबारा क्लीन कर लेना है। जैसे ही क्लीन हो जाएगा गाइज तो एकदम इसका साउंड जो होता है गाइज एकदम पूरा क्लियर बाहर आने लगा है, क्योंकि गाइज डस्ट के कारण ही हम लोग का साउंड एकदम स्लो आता है गाइज बाहर। तो गाइज इसको क्लीन करते रहना चाहिए हर 2-3 महीने पे गाइज। इससे क्या होता है इसका पूरा ग्रिल जो होता है एकदम क्लीन रहेगा गाइज, और देखने में भी ईयरफोन साफ़ सुथरा थोड़ा रहता है गाइज, तो अच्छा भी लगता है। तो गाइज चलिए इस वीडियो में सिंपल सा यही बात था। अब आपका आवाज़ मेरे ख्याल से बहुत ठीक हो जाना चाहिए, अब कोई प्रॉब्लम नहीं होगा गाइज। अगर गाइज वीडियो अच्छा लगा गाइज तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।